आजकल बच्चों में बुखार और सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम बहुत ही तेजी से फैल रही है। इसे हल्के में लेने की गलती मत करना, नहीं तो प्रॉब्लम और भी बढ़ सकती है। अगर आपके भी बच्चों को सर्दी जुकाम या बुखार से हाल बेहाल है तो ये उपाय जरूर करें। इसके लिए एक नींबू को 2 टुकड़ों में काट कर उसके अंदर के बीज को निकाल दें और कांटे वाले चम्मच से इस तरह से नींबू में छेद कर लें। फिर लेना है 1 चम्मच अजवाइन, 1 चम्मच काला नमक, 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर, पिसी हुई चीनी और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स करके नींबू के ऊपर छिड़क दो और नींबू को गैस पर अच्छे से भून लें। अगर किसी बड़े को देना है तो उसे डायरेक्ट भी खिला सकते हैं और अगर बच्चों को देना है तो इसका रस निकाल कर उसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर बच्चों को पिला दें। सिर्फ 2 बार के पीने से भयंकर सर्दी जुकाम हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। इसे एक बार ट्राई जरूर करें।